अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम कौन सी दुआएं सीखेंगे? स्नीजिंग एंड रिप्लाई। छींक आते ही और कोई दूसरा छींके तो पढ़ने वाली दुआएं। आपको पता है बच्चों कि छींक आए तो हमें क्या करना चाहिए? हमें जैसे ही छींक आने लगे हमें हैंकरचीफ से अपने नाक और मुंह पर जो है हैंकरचीफ से बंद करना चाहिए थोड़ा, ताकि छींटे किसी पर न उड़ें। और अगर हमारे पास हैंकरचीफ नहीं है तो हम अपने चेहरे को हाथ के अंदर से छुपा लें, ताकि हम दूसरों को परेशानी से बचाएं। तो आइए आज हम ये दुआएं सीखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। When you sneeze, you have to say अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे ही हमें छींक आती है हमें अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह, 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 अल्हम्दुलिल्लाह। प्रेज़ बी टू अल्लाह। हम्द व शुक्र अल्लाह के लिए है। देखिए कितनी छोटी सी दुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। प्रेज़ बी टू अल्लाह। हम्द व शुक्र अल्लाह के लिए है। और रिप्लाइंग टू अ स्नीज, यानी कोई छींके तो हमें क्या कहना चाहिए? यरहमुकुल्लाह, यरहमुकल्लाह, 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 यरहमुकल्लाह। May Allah have mercy upon you. अल्लाह तुम पर रहम फरमाए। यरहमुकल्लाह, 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 यरहमुकल्लाह। May Allah have mercy upon you. अल्लाह तुम पर रहम फरमाए। हमें अल्लाह का शुक्र क्यों अदा कर रहे हैं? क्योंकि जैसे ही हम छींकते हैं एक सेकंड के लिए हमारी सांस रुक जाती है। तो इसी का शुक्र अदा करने के लिए हमारे प्यारे नबी ने ये छोटी सी दुआएं हमें सिखाई है। तो हमें इन दुआओं को पढ़ना चाहिए। तो जैसे ही स्नीज़ आए, जैसे ही हम लोग छींके तो हमें पढ़ना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। प्रेज़ बी टू अल्लाह। हम्द व शुक्र अल्लाह के लिए है। और कोई छींके तो हमें सुनकर क्या कहना चाहिए? यरहमुकुल्लाह, यरहमुकुल्लाह, यरहमुकल्लाह, यरहमुकल्लाह। May Allah have mercy upon you. अल्लाह तुम पर रहम फरमाए। कितनी छोटी दुआएं हैं ना, याद हो गई ना? चलिए, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।